बहुत समय पहले एक जादुई आकाश साम्राज्य में अकल्पनीय धन और शक्ति के साथ जन्मी एक परी रहती थी। चमकते बादलों से बहुत दूर जलते पहाड़ों के पास एक और परी रहती थी, अकेली, गरीब और विस्मृत। हालांकि उनकी दुनिया अलग थी, लेकिन नियति चुपचाप उन्हें एक साथ लाने की तैयारी कर रही थी। राजकुमारी डायमोरा प्रकाश और क्रिस्टल से बने महल के भीतर रहती थी। वो जहाँ भी जमीन को छूती वहाँ हीरे उगाते, चमकदार, सुंदर और अनंत। हर कोई उसकी शक्ति की सराहना करता था, लेकिन कोई नहीं जानता था कि वो वास्तव में कितनी अकेली थी। कठोर ज्वालामुखी भूमि में अग्नि परी फ्लेरीन रहती थी। वो अपनी आग का उपयोग धन के लिए नहीं, बल्कि खाना पकाने, जीवित रहने और खुद को गर्म रखने के लिए करती थी। जीवन कठिन था, फिर भी उसका हृदय दया और साहस से जलता था। डायमोरा विलासिता, संगीत और प्रशंसा से घिरी हुई थी। फ्लेरीन ने तूफानों, भूख और ठंडी रातों का अकेले सामना किया। एक परी के पास सब कुछ था, दूसरी के पास केवल ताकत थी। एक दिन आकाश लाल हो गया और धरती कांपने लगी। एक काला छाया राक्षस, शैडो बीस्ट, उठा जो डर और विनाश को खा रहा था। महल और ज्वालामुखी भूमि दोनों ही खतरे में थे। डायमोरा ने अंधेरे को रोकने के लिए अपनी सारी हीरे की शक्ति का उपयोग किया, लेकिन हीरे बिखर गए और उसका दिल डर से भर गया। पहली बार शक्तिशाली राजकुमारी ने खुद को असहाय महसूस किया। फ्लेरीन अंधेरे के सामने खड़ी हो गई। उसकी आग तेज चमक रही थी। वो बहादुरी से लड़ी और जलते हुए प्रकाश से छाया को पीछे धकेल दिया, लेकिन उसकी आग भी फीकी पड़ने लगी। फ्लेरीन के साहस को देखकर डायमोरा अपनी गलती समझ गई। उसने अग्नि परी का हाथ थाम लिया। हीरा और आग मिलकर एक शक्तिशाली प्रकाश में बदल गए। अंधेरा गायब हो गया। वो एकता का सामना करने में असमर्थ था। धरती ठीक हो गई। गर्माहट और क्रिस्टल एक साथ बढ़ने लगे। दोनों परियों ने कंधे से कंधा मिलाकर दुनिया का पुनर्निर्माण किया। डायमोरा ने अपना धन साझा किया। अब उसे गर्व नहीं था। फ्लेरीन ने सिखाया कि ताकत दिल से आती है, और इस तरह उन्होंने सीखा, असली जादू हीरे या आग नहीं है, यह एकता है। परिलोक फिर से सुंदर और अच्छा हो गया। फ्लेरीन अपने जादू से हवा में पटाखे फोड़ती, जिससे परियां खुश होती थीं, और डिमोरा और फ्लेरीन हवा में उड़ के एक साथ मस्ती करती थी। और फ्लेरीन अपने परिलोक की जरूरत पड़ने पर हमेशा आती। वो पहले से स्ट्रांग भी थी।